everyone, you're watching Food Fitness and Fun and this is Manju Malik. ऐसा कई बार होता है कि कुछ ही दिनों में एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन है, कुछ आने वाला है और आपको जल्द से जल्द वेट लूज़ करना है। एक ऐसा ही चैलेंज हम लेकर आए हैं जिसमें 2 हफ्ते के अंदर आप लूज़ कर सकते हैं अप टू 7 kgs और 3 inches। उसके लिए करना क्या है, 2 रेसिपी हम आपके साथ शेयर करेंगे और 5 टिप्स। सो स्टे ट्यून्ड, कीप वॉचिंग। क्यूकम्बर फॉर वेट लॉस डाइट की पहली रेसिपी है क्यूकम्बर और जिंजर जूस, यानी खीरे और अदरक का जूस। इसके लिए सबसे पहले हमें एक मीडियम साइज़ खीरा लेना है और उसे चॉप करना है। इसकी स्किन उतारने की यानी छिलका उतारने की कोई ज़रूरत नहीं है। साथ ही अदरक को भी काट लेना है। इन दोनों को हमें एक ग्राइंडर में डालकर इसमें 3/4 या फिर 1 ग्लास पानी डालकर उसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर देना है। और देखिए, इतनी जल्दी हमारा ये जूस बनकर तैयार हो जाएगा। ये बहुत ही आसान है। 2 हफ्ते तक आप इसे ब्रेकफास्ट भी लीजिए और ये वेट लॉस में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आप अगर इसके बीच में भूखा या फिर आपको एपेटाइट आपकी ज़्यादा लगे आपको, तो आप एक फ्रूट की सर्विंग जैसे एप्पल, पियर या पपाया ले सकते हैं और आप चाहें तो एक और खीरा भी खा सकते हैं। लंच की अगर बात की जाए तो हमारी लंच की रेसिपी है कैरेट सैलड। इसे 4 तरीके से हम बना कर दिखाएंगे ताकि आप 2 हफ्ते में अलग अलग वेरिएशंस के साथ इसे खा सकें। एक बाउल में हम लेंगे कटे हुए खीरे, टमाटर, गाजर और बेबी स्पिनच। सीजनिंग के लिए हम इसमें 1 चम्मच नींबू का रस, 1 चम्मच विनेगर, आधा चम्मच रॉक सॉल्ट, क्यूमिन पाउडर और साथ ही मिंट पाउडर जो हमने घर पर ही तैयार किया है वो लेंगे। इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। हमारी पहला वेरिएशन ऑफ क्यूकम्बर सैलड तैयार है। इसमें वेरिएशन के लिए हम टोफू ले सकते हैं जिसकी रेसिपी हमने आपके साथ शेयर की थी। उसे हम अच्छी तरह सौते करेंगे हर्ब्स में और फिर उसे अपने इस सैलड में मिला देंगे। ये हर्ब्स मिक्स हर्ब्स जो हैं वो बाज़ार में आसानी से मिल सकते हैं, वरना आप ऑरिगेनो की सीजनिंग यूज़ कर सकते हैं, राई उसमें डाल सकते हैं। हमारा सेकंड जो सैलेड है खीरे का वो भी तैयार है। तीसरी वेरिएशन है ये, इसमें हमने जवार को स्प्राउट किया है और फिर उसे हल्का सा बॉईल करके उसे अपने सैलेड पे ऐड कर दिया है और साथ ही हमने इस पे रॉ हनी 1 चम्मच ऐड किया है एज अ ड्रेसिंग। हमारी थर्ड वेरिएशन ऑफ क्यूकम्बर सैलेड तैयार है। ये सारी रेसिपीज़ झटपट बनकर तैयार हो जाती हैं। चौथी वेरिएशन है हमारी स्प्राउटेड मूंग दाल की। इसमें हम अपने सैलेड में मूंग दाल डाल सकते हैं जो हमने स्प्राउट की है। क्यूकम्बर डाइट जो है वो बहुत ही इफ़ेक्टिव है। बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ इसे फॉलो करते हैं क्विक वेट लॉस के लिए। आई होप इसे आप भी ट्राई करेंगे और इसके रिज़ल्ट को एंजॉय करेंगे। ये थी 2 रेसिपीज़, आप इन्हें 2 वीक्स यानी 14 डेज़ के लिए अपनी डाइट में इंक्लूड कीजिए। और 5 टिप्स जो है वो ये कि आप कम से कम आधा घंटा वर्कआउट करें, इफ़ पॉसिबल एम्प्टी स्टमक, 15 मिनट्स इंटेंस कार्डियो अगर आप करेंगे तो बहुत ही इफ़ेक्टिव होगा आपके लिए। दूसरा, यू नीड टू स्लीप वेल, स्ट्रेस बिल्कुल मत लीजिए, हैव प्लेंटी ऑफ वाटर यानी जितना हो सके पानी पीजिए। साथ ही कार्ब्स को बिल्कुल हटा दीजिए 2 हफ्ते के लिए और प्रोटीन अपनी डाइट में इंक्लूड कीजिए। आई होप you enjoyed this video. Stay tuned, keep watching, do subscribe to our channel. Thank you.